जब फोन अचानक काम करना बंद कर दें तो परेशानी बढ़ जाती है, लेकिन सॉल्यूशन पास ही होता है। सही टेक्नीशियन मिल जाए तो फोन रिपेयर करना आसान और सेफ हो जाता है। फिक्स नॉक के साथ आपका फोन जल्दी सेफ और बिना किसी टेंशन के ठीक हो जाता है।